फिर आ गए अपने मुरादाबाद हर्बल पार्क में घूमने के लिए, क्योंकि घर पे बैठे बैठे रहते ना थोड़ा बोर हो गया था, तो सोचा कि थोड़ा फिर दोबारा वहाँ जाऊँ घूमने के लिए, क्योंकि थोड़ा करीब पड़ता है ना, इसलिए हम आ जाते इधर। पर ऐसा कुछ नहीं है, आज मौसम थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है, और इधर कपल्स लोग भी हैं। हाँ, मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि हर किसी की अपनी अपनी एक प्राइवेसी होती है, समझे क्या। बहुत ज़्यादा कुडम चल रहा है, बस सिर्फ हम थोड़ा आवारा टाइप के तो है नहीं, पर बनना चाहते हैं, तो इसलिए आ जाते हैं देखने के लिए क्या माहौल चल रहा है आज पार्क में, क्या चल रहा है क्या नहीं।